हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दिशा एक्यूप्रेशर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फ्रीक्वेंट स्नीजिंग यानी लगातार छींके आने की समस्या के बारे में। दोस्तों, कई लोगों को रोज सुबह उठते ही 10 से 15 या उससे ज़्यादा छींके आने लगती हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने इंडेक्स फिंगर और थंब से जहाँ पर आपका नोज एंड हो रहा है वहाँ पर प्रेशर देना है। प्रेस रिलीज, प्रेस रिलीज, प्रेस एंड रिलीज। ऐसा आपको डेली 4 से 5 मिनट करना है। धीरे धीरे आप देखेंगे कि आपको जो लगातार छींके आने की समस्या थी वो धीरे धीरे ठीक होने लगी है। दोस्तों, इस इन्फॉर्मेशन को सभी को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ ले सकें। आप खुश रहें, स्वस्थ रहें। थैंक यू।